नमस्ते दोस्तों, मैं सुषमा चौहान सुषमा स्मार्ट विलेज चैनल पे आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज के वीडियो में मुझे हो गया है जुकाम, खांसी भी है और गले में काफ़ी खराश भी है। तो कोई विशेष रेसिपी तो मैं नहीं बनाने जा रही हूँ, लेकिन अपने इस सर्दी जुकाम के लिए हमेशा मैं अपने घर में मौजूद कुछ चीज़ों से काढ़ा बनाती हूँ। तो आज के वीडियो में मैं आपको ये विशेष काढ़ा जो मैं बनाती हूँ सर्दी जुकाम और खांसी के लिए, आपको वही दिखाऊंगी। दोस्तों, ये काढ़ा मैं अपने घर के किचन गार्डन में जो मैंने कुछ पौधे लगाए हैं, आयुर्वेदिक पौधे, उन्हीं चीज़ों से बनाती हूँ। इसे आप काढ़ा कह सकते हैं या आयुर्वेदिक चाय कह सकते हैं या हर्बल टी कह सकते हैं। दोस्तों, मैं ये काढ़ा हमेशा बनाती हूँ जब भी मुझे घर में किसी को भी सर्दी जुकाम खांसी की समस्या होती है, चाहे मेरी माँ जी को, मेरे बच्चे को, मेरे पति को या किसी को भी होती है, तो मैं हमेशा ये चाय बनाती हूँ, उसका उपयोग करती हूँ और हमें काफ़ी फ़ायदा भी मिलता है। तो चलिए चलते हैं हम मेरे किचन गार्डन में और देखिए मैं किन किन चीज़ों को ले रही हूँ, ये काढ़ा किन चीज़ों से बनाने जा रही हूँ। तो चलिए चलते हैं और फिर हम अपना ये हर्बल टी या आप कह सकते हैं सर्दी जुकाम का काढ़ा बनाते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये है मेरे आंगन में लगी हुई तुलसी, जिससे हम लोग हमेशा धूप बत्ती करते हैं। माता जी का आशीर्वाद हमेशा मेरे परिवार पे बना रहे, इसके लिए प्रार्थना करते हैं। तो इनमें से तो मैं तुलसी के पत्ते नहीं तोड़ती हूँ, क्योंकि मेरी माँ जी कहती हैं कि जिनकी हम सुबह शाम पूजा कर रहे हैं उनको तोड़ना ठीक नहीं है। तो चाय के लिए या काढ़े के लिए मैं अलग से तुलसी लगा के रखती हूँ। तो चलिए मैं आपको देखिए दोस्तों, ये है मेरे घर पे लगी हुई दूसरी तुलसी, जो मैंने फूल पौधों के साथ लगाई है। साथ में वहाँ पे जब भी मुझे काढ़ा बनाना होता है, चाय बनाना होता है, तो मैं यहाँ से तोड़ती हूँ। तो चलिए मैं तोड़ लेती हूँ कुछ तुलसी की पत्तियाँ। ये देखिए दोस्तों, कितनी ताज़ी और कितनी बढ़िया तुलसी जी हुई हैं। ये तुलसी जी का हमारे हिंदू धर्म में बहुत अधिक महत्व है। साथ ही साथ हमारे आयुर्वेद में भी बहुत ही महत्वपूर्ण औषधि के रूप में जाना जाता है। तो इस औषधि का मैं प्रयोग करती हूँ और बनाती हूँ काढ़ा। साथ ही मैं लेके चलती हूँ एक और चीज़ जो मैं इस काढ़े में प्रयोग करती हूँ, वो है हमारी पत्ता अजवाइन। ये देखिए दोस्तों, कितनी सारी पत्ता अजवाइन है। ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण पौधा है मेरे किचन गार्डन का और आयुर्वेद में भी विशेष महत्व रखता है। इसे पत्ता अजवाइन कहा जाता है। इसका जो गंध होती है, स्वाद होता है, एकदम अजवाइन जैसा रहता है, लेकिन ये वास्तविक अजवाइन नहीं है, पत्ता अजवाइन है। हमें पेट में गैस हो, एसिडिटी हो या पेट से संबंधित कोई भी विकार हो तो हम इसका काढ़ा बना के पी सकते हैं। इसकी चटनी भी बनती है, इसकी पकौड़ी बनती है, पराठे में इसका उपयोग किया जाता है। मैं किसी दूसरे वीडियो में विस्तार से इसके बारे में बताऊंगी। फ़िलहाल मैं इसका काढ़े के लिए उपयोग कर रही हूँ। देखिए कितनी सुंदर पत्ता अजवाइन है मेरे गार्डन में। तो मैं कुछ पत्ता अजवाइन भी तोड़ लेती हूँ। ये देखिए दोस्तों, कितनी फ्रेश और सुंदर सी है। तो चलिए कुछ मैं यहाँ से तोड़ लेती हूँ। और ये देखिए दोस्तों, मैंने तुलसी और पत्ता अजवाइन तोड़ लिया है। इसके साथ ही मैं कुछ और चीज़ें लूँगी। तो उसके लिए हम चलते हैं अपने किचन में और ये तुलसी जी और पत्ता अजवाइन का बनाते हैं बढ़िया सा काढ़ा, जो फ़िलहाल इस वक्त मुझे काफ़ी फ़ायदा देगा। और अगर आप लोगों को भी सर्दी जुकाम या खांसी जैसी कोई समस्या हो तो पूरी सर्दी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, चलते हैं किचन में और हम बनाते हैं सर्दी जुकाम के लिए स्पेशल काढ़ा। पहले मैं इसको धो लेती हूँ दोस्तों। ये देखिए हमारी मशीन। तो मैं अपनी तुलसी जी और अजवाइन का पत्ता धो लेती हूँ बढ़िया से। देखिए दोस्तों, मैंने धो लिया है। और अब चलते हैं हमारे किचन में, जहाँ बनाते हैं हम इस अजवाइन पत्ता और तुलसी का काढ़ा। ये देखिए दोस्तों, मैं आ गई हूँ किचन में और जुकाम से मेरी स्थिति एकदम ख़राब है। तो फटाफट बनाते हैं हम तुलसी पत्ता अजवाइन का काढ़ा। और चलिए मैं बताती हूँ इस तुलसी अजवाइन पत्ते के अलावा इस काढ़े के लिए मैंने और क्या क्या चीज़ें ली। ये दोस्तों, इस काढ़े के लिए जो सामग्री मैंने ली है वो इस प्रकार है। तुलसी पत्ता जो अभी मैं अपने किचन गार्डन से तोड़ के लेके आई थी, 4-5 पत्तियाँ अजवाइन की या अजवाइन पत्ता अजवाइन जिसको कहते हैं, कुछ लौंग है, कुछ छोटी इलायची, थोड़े से दाने काली मिर्च के हैं और एक छोटा सा अदरक का टुकड़ा है। साथ ही में मैंने लिया है एक छोटा टुकड़ा गुड़ का। ये गुड़ काला लग रहा है क्योंकि हमारे घर का गुड़ है।
तो ये ऑप्शनल, अगर आप डालना चाहें तो डालिए, नहीं तो ना डालें। मुझे अच्छा लगता है तो मैं डालती हूँ। तो ये हमारी सामग्री है। चलिए हम बनाते हैं अपना काढ़ा। देखिए दोस्तों, मैंने गैस का फ्लेम ऑन करके उस पर अपना चाय का बर्तन रख लिया है। इसमें मैं डालूँगी 3 कप पानी, क्योंकि मेरे हस्बैंड कह रहे हैं कि मुझे भी बना दो। तो मैं डाल देती हूँ इसमें 3 कप पानी। 3 कप पानी में 1 कप पानी हमारा जल जाएगा और 2 कप बढ़िया सा हमारा काढ़ा बन जाएगा। ये हो गया 3 कप पानी। इसमें मैं डाल दूँगी अपना पत्ता अजवाइन, तुलसी, लौंग और अदरक, छोटी इलायची और काली मिर्च को मैं कूट लूँगी। तो चलिए मैं इसको कूट लेती हूँ। ये देखिए मेरा खलबट्टा है। तो मैं इसमें अदरक और 2 दाना इलायची का, और बहुत ज़्यादा नहीं क्योंकि काली मिर्च तीखी हो जाती है, तो 4 या 5 दाना काली मिर्च का, इन सब चीज़ों को मैं कूट लेती हूँ। चलिए दोस्तों, मैं कूट लेती हूँ अपना ये अदरक, इलायची और काली मिर्च। ये देखिए दोस्तों कूट गया है, और इसको भी मैं अपने काढ़े में डाल देती हूँ। और इसको हम बहुत तेज़ आंच पे नहीं पकाएंगे, धीमी आंच पे ही पकाएंगे, क्योंकि धीमी आंच पे जब ये पकेगा तो इन सारी चीज़ों का जो रस है, जो सत्व है, जो हमें चाहिए, वो हमारे हर्बल टी में बहुत अच्छे से घुल जाएगा। तो इसको धीमी आंच करके मैं कम से कम 4 या 5 मिनट, ये देखिए दोस्तों लगभग 2 मिनट हुए हैं और मेरा काढ़ा पक रहा है। लेकिन इसको भी मैं थोड़ा और पकाऊंगी, लगभग 1 कप पानी जलने तक, जब तक कि आधा ना हो जाए। तो मैं इसको भी 1-2 मिनट और पका लेती हूँ। इसके बाद इसको हम छानते हैं, और 2-3 मिनट पकाने के बाद ये देखिए जो छोटा टुकड़ा गुड़ का था, ये भी मैं इसमें डाल देती हूँ। गुड़ भी हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, तो इसको भी पक्का डालिए, इससे टेस्ट भी अच्छा लगेगा और सेहत के लिए भी बढ़िया रहेगा। देखिए दोस्तों हमारा खूब बढ़िया सा काढ़ा बन रहा है, जो तुरंत मेरे जुकाम को एकदम ठीक कर देगा। दोस्तों लगभग 5 मिनट पकने के बाद मेरा काढ़ा बन के एकदम तैयार है। तो अब मैं गैस का फ्लेम बंद कर देती हूँ और अपना काढ़ा छान लेती हूँ। देखिए ये काढ़ा मैंने छान लिया है। अब मैं इसको डाल देती हूँ कप में। और ये है मेरी सर्दी जुकाम की। दोस्तों मेरा काढ़ा बनके हो गया है तैयार, और मैं फिर वापस आ गई अपने किचन गार्डन में। यहाँ सुकून से बैठ के इस काढ़े को पीऊँगी, ताकि फटाफट मेरा सर्दी जुकाम ठीक हो जाए। दोस्तों साथ ही साथ अगर ये मेरा काढ़ा, इसकी रेसिपी आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ सुषमा स्मार्ट विलेज चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिएगा, ताकि मैं अपने घर गांव से जुड़ी ऐसी कुछ अच्छी चीज़ें आपके सामने लाती रहूं। और साथ ही वीडियो से जुड़े जो भी सुझाव होंगे मुझे पक्का दीजिए, क्योंकि आपके कमेंट से मेरा मनोबल बढ़ता है। तो जब भी आपको सर्दी जुकाम, खांसी की समस्या हो, या नॉर्मली भी सर्दी आने से पहले आप ये काढ़ा बनाइए, पीजिए। ये वाकई बहुत फ़ायदेमंद काढ़ा होता है, क्योंकि पूरे पिछले वर्ष कोरोना काल में जब सब परेशान थे, तो हम गांव के लोग इन काढ़े पे बहुत ज़्यादा निर्भर थे। तो हम लोग हमेशा सुबह शाम चाय के बदले ये काढ़ा ही पीते थे, और वाकई ही बहुत फ़ायदेमंद है। तो आप भी इसको पक्का ट्राई कीजिएगा। धन्यवाद। सुषमा स्मार्ट विलेज चैनल को प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए।